बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, अभी ये जो मैं आपको छत दिखा रहा हूँ, ये छत है जनाब उस्ताद सुफियान और अफशानी शागिर्द उस्ताद सजाद हुसैन, उनके आगे शागिर्द अब्दुल्ला भाई की जी। ये वादी साद बू अली जलान का इलाका है, यहाँ पे ये छत है जी। माशाल्लाह जी, काफ़ी बड़ी छत है। अभी कुछ कबूतर दिखा देता हूँ इनके आपको। यहाँ पे कुछ इनके ब्रीडर कबूतर है मेरे पास, वो मैं आपको दिखा देता हूँ। ये कबूतर ये अभी लाइट थोड़ी कम है, लेकिन फिर भी कोशिश करते हैं आपको नज़र आ जाए। ये जी कुछ ब्रीडर कबूतर है, आपको दिखा रहा हूँ। ये छाता जी, ये जी अब्दुल्ला भाई हैं, शागिर्द उस्ताद शानी। अभी थोड़ी गुफ्तगू करेंगे इनसे और पूछेंगे इनसे इनकी कबूतरबाजी के हवाले से। ये हमारे साथ अभी मौजूद हैं जी उस्ताद मोहम्मद जमील, आप लोग इनके नाम से वाकिफ़ ही हैं। ये शानी भाई हैं जी, माशाल्लाह उस्ताद सुफियान शानी। अस्सलाम वालेकुम। तो अभी पूछेंगे जी इनसे, जमील भाई ये इनसे थोड़ा अरबी, क्योंकि इनको उर्दू नहीं आती, तो इनसे थोड़ा अरबी में बात करेंगे और इनसे पूछें जी इनकी कबूतरबाजी के हवाले से, कब से ये शौक कर रहे हैं और अभी जब ये सुफियान के शागिर्द पड़े हैं तो क्या फ़र्क पड़ा है इनकी कबूतरबाजी पे। كيف عبد الله؟ خير الحمد لله. كيف حالك؟ كيف الحمد لله. كل شيء زين؟ الله يسلمك. كله تمام؟ خير الحمد لله. ما في كلام مشان كيف هذا مشان اول انت ما في شغل ولا سين سفيان شاني. نعم. بعد لين الحين شغل كيف مشان شوق يجي مشان الحين كم سنه في جاي مشان انت مشان هذا شغل ديا بعد انت كيف يجي مشان شوق. نعم. مشان زياده يجي. والله الحمد لله. الحمد لله هواية طيبة وبوجود الأستاذ الحمد لله رب العالمين وهذه البارتي. نعم. بارتي منى وغيث الرميتي، والحمد لله هواية طيبة ما شاء الله. الحمد لله ممكن الحين 6 سنين أو 7 سنين بدي الهواية، والشوق يتطور ما شاء الله. الشوق الحمد لله يمشي، والحمد لله على كل حال. الحمد لله. الحين شقرت الأستاذ شاني. كيف يجي شوق برابر يجي؟ والله شوق الحمد لله كل سنة يتطور شوي شوي. الحمد لله في تطور. بعد هذا كيف هذا آخر كاس مشان تشيكو متى في جلس؟ كاس شهر آخر 10. نعم. ايوه 20/10 هذا في انت حصل مشان جائزات مشان تشيكو متى في جلس؟ نعم. آخر فرق الساعة 5 21 دقيقة. نعم. ما شاء الله. الحمد لله رب العالمين. ये जी जमील भाई हैं जी। जमील भाई थोड़ा सा हमें तर्जमा करके बता दें जी, क्या कहा है इन्होंने। अब्दुल्ला भाई बोल रहे हैं कि अल्हम्दुलिल्लाह जब से मैं शानी भाई की शागिर्दी में आया हूँ तो अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा शौक जा रहा है मेरा। अल्हम्दुलिल्लाह जब भी इधर बू अली जलान में कास होता है, कप होता है, तो अल्हम्दुलिल्लाह मुझे कोई ना कोई इनाम लाजमी मिलता है अल्हम्दुलिल्लाह जब से मैं शागिर्दी में आया हूँ। ठीक है। और अभी लास्ट टाइम जो इधर कप हुआ था ना, ये 10वें महीने में, तो माशाल्लाह इनका आखिरी बच्चा 5 बज के कितने मिनट पे बैठा था शानी? 25. आई वसा 5 बज के 51 मिनट के ऊपर बैठा था, 51 पे ऊपर।
अल्हम्दुलिल्लाह वो बोलते हैं कि जब से मैंने शागिर्दी इख्तियार किया है शानी का तो अल्हम्दुलिल्लाह मेरे शौक़ में निखार आया अल्हम्दुलिल्लाह। चलें जी माशाल्लाह जी। ये जी उस्ताद सुफियान शानी इनके उस्ताद हैं और आपको बता ही दिया है जमील भाई ने कि जब से इनकी शागिर्दी में आए हैं माशाल्लाह अच्छा शौक़ हो रहा है। इसकी छत का मैं आपको फिर व्यू दे देता हूँ एक दफ़ा। ये इसकी छत है जी माशाल्लाह और अच्छा शौक़ हो रहा है।